दोस्तों, पिछली वीडियो में आपने इसका अनबॉक्सिंग देखा है। बोट का वायर ईयरफोन है, ठीक है। इसका अनबॉक्सिंग आपने देखा है। अगर आपने अभी तक इसका अनबॉक्सिंग नहीं देखा है तो आई बटन पे क्लिक करके जाके देख लीजिए। ओके, तो आज की वीडियो में हम इसका साउंड टेस्ट करके आपको सुनाएंगे। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ऑडियो क्वालिटी सुनाने के लिए हम ब्लूटूथ माइक का यूज करेंगे जो हमारे पास अभी अवेलेबल है। अभी हम इसी से आपको सुनाएंगे। ये देख लीजिए, U&I वाला ब्लूटूथ ईयरफोन। ओके, तो इसी से हम सुनाएंगे आपको इसका ऑडियो क्वालिटी। दोस्तों, आप लोग हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहिए ताकि हम भी थोड़ा ग्रो कर सकें, और हमारे वीडियो को लाइक करते रहिए। ओके, ठीक है। तो हम तो अपना कोशिश करेंगे ही, लेकिन आप लोग का सपोर्ट हमारे साथ अगर रहा तो हम भी एक अच्छे लेवल तक पहुंच जाएंगे और हम भी कुछ अच्छे इक्विपमेंट का यूज करेंगे आपको ऑडियो क्वालिटी सुनाने के लिए। ठीक है, तो आइए देर न करते हुए शुरू करते हैं। वही अपना लेफ्ट राइट वाला सॉन्ग चलाते हैं। देखिए, वॉल्यूम फुल है, अब आप गौर कीजिएगा। ठीक है, अब हम सॉन्ग ऑफ कर देते हैं। तो फ्रेंड्स, आपने इसका ऑडियो क्वालिटी सुन लिया। अब हम अपना जो नज़रिया है वो बता रहे थे आपको, हमें ये कैसा लगा। तो ये हमें बहुत अच्छा लगा है। इसका बेस, लेवल, मिड सारा चीज़ एकदम बेहतरीन है, किसी चीज़ का कमी नहीं है। हल्का बेस में थोड़ा सा मार खा जा रहा है हल्का फुल्का, बट कोई दिक्कत नहीं है, आराम से सुन सकते हैं। कंफर्टेबल है और ये ईयर में आपको पकड़ के रखेगा, यानी कि रनिंग वनिंग के लिए आपको ये मतलब कि फायदेमंद साबित हो सकता है इसे परचेज करना। कुछ दिन पहले हमारे एक सब्सक्राइबर हमें कमेंट करके पूछ रहे थे इसके बारे में, ये U&I के बारे में, कि भाई इसका जो भाई ये रनिंग के लिए कंफर्टेबल है कि नहीं। तो हमने उन्हें साफ कर बता दिया था कि भैया ये रनिंग के लिए कंफर्टेबल नहीं है। तो आप इस तरह का ईयरफोन का यूज कीजिए ताकि आप रनिंग के लिए भी यूज कर सकते हैं और आपके लिए ये फायदेमंद साबित हो सकता है। ठीक है, तो हमारे हिसाब से तभी ये बहुत अच्छा लग रहा है हमें ईयरफोन, वायर से लेकर के हर चीज़ बहुत अच्छा है। ठीक है, तो हमें तो अच्छा लग रहा है। बाकी आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ओके फ्रेंड्स, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह का रिलेटेड वीडियो आपको मिलता रहे, और नोटिफिकेशन आइकन को जरूर दबा लें ताकि आपको नोटिफाई हो जाए कि भाई हमने वीडियो अपलोड किया है और आप देख पाएँ। ओके, और हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो दोस्तों, मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।